नमस्कारम। मैं हूँ योगी नित्य। नज़ला, जुकाम और बलगम से बहुत लोग परेशान हैं और ऐसा ही एक सवाल मुझे कल मिला जिसमें बहुत परेशान होकर व्यक्ति कहता है कि मैं 8-9 महीने से नज़ला और जुकाम से परेशान हूँ। कौन सी ऐसी दवाई है जो मैंने नहीं खाई? बहुत सारे एंटीबायोटिक्स और बहुत सारे कोर्सेज मैंने कर लिए लेकिन मेरा जुकाम और कफ ठीक नहीं हो रहा। आयुर्वेद की दवाइयों को मैं ट्राई कर चुका हूँ। या तो दवाई खाने से गर्मी पड़ जाती है क्योंकि नज़ले जुकाम की दवाइयाँ गर्म होती हैं, या फिर ऐसा होता है कि अगर मैं नहीं खाता हूँ तो पानी नाक से बहता रहता है, कफ जुकाम। और ख़ास एक बात कही कि रात को 8 बजे से लेकर के सुबह उठता हूँ जब 9-10 बजे तक मेरे को जुकाम और नज़ला ज़्यादा रहता है। ये बात सही है क्योंकि जब नज़ला जुकाम या आपको कफ होता है तो कफ कफ का समय सुबह के समय होता है, लेकिन जब जब जैसे जैसे ये बिगड़ता जाता है तो फिर ये सुबह नहीं होता, ये रात से ही होना शुरू हो जाता है। क्योंकि सूर्य ढलता है। सूर्य ढलने के साथ ही शरीर में जो ठंडापन है वो उभर के आने लगता है। तो उसी के साथ फिर वो सारा शरीर एकदम जकड़ा जाता है कफ से, सिर भारी हो जाता है और कईयों को नाक बहता चला जाता है, कईयों का नाक जाम हो जाता है। बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो गलतियां हम कर रहे होते हैं अपनी ही लाइफ में। हम उनको अगर सुधार लें तो हमारी आयुर्वेद की दवाएं, हमारा योग, हर चीज़ फ़ायदा करती है। लेकिन अगर आप एक चीज़ पे डिपेंड हो जाएंगे कि मुझे अब ये नुस्खा बताएंगे और मैं ठीक हो जाऊंगा, तब आप ठीक नहीं हो सकते। ये मैं छोटी वीडियो यानी एक किसी सवाल के ऊपर लेकर के आया हूँ, यानी कि एक साधक का ये सवाल था तो मैंने सोचा कि पहले आपको बता दूं। लेकिन आने वाले समय में मैं इसी टॉपिक के ऊपर डिटेल में वीडियो लेकर के आऊँगा कि नाक बहता है तब कौन सा प्रयोग ज़्यादा करना, अगर खांसी हो गई है तब कौन सा करना, अगर किसी को नाक से बहने की बजाय नाक जाम रहता है या नाक से सांस नहीं निकलता तब खास क्या कर सकते हैं, बच्चे को अगर हो गया है तब खास क्या करना होता है। बहुत सारी बातें और भी करने वाली होंगी शायद। तो कोई मजाक नहीं है। कई लोग कहेंगे ये तो हर चीज को ऐसे एक्सप्लेन करते रहते हैं कि हमारा टाइम जाया करते हैं। कई लोगों ने कहा भाई टाइम अगर आपको लगता है कि जाया हो रहा है तो आपको कुछ और करना चाहिए, फिर वीडियो ना देखिए। मैं उन लोगों की मदद के लिए डिटेल में इसलिए जाता हूँ कि जो सब तरफ से परेशान होके आखिर में उदास सा होकर के बेचारा हताश सा होकर के बैठ गया है, कम से कम उसको सही जानकारी मैं दूं ताकि आने वाले समय में जैसे ही वो उस चीज को करेगा वो पाएगा कि मैं तो ठीक हो गया। और ऐसा मेरा अनुभव है, मैं अनुभव से बोल रहा हूँ, खाली किताबें पढ़ के हाँक रहा हूँ ऐसा नहीं है। तो इसलिए आप ध्यान से सुनिएगा। देखिए फिर मैं कह दूं, आप इसी वीडियो के नीचे अपनी अपनी नज़ला, कफ, जुकाम, खांसी आदि की सबकी समस्याएं जो जो होंगी वो जितना इस वीडियो में समझ आ जाए वो करना, लेकिन साथ में बताना। मैं आने वाले समय में इसके ऊपर डिटेल में सारी वीडियोस लेकर आऊँगा। लेकिन फिलहाल हम बात करते हैं नज़ले की और जुकाम की। जैसे कि वो उन्होंने बताया रात को रहता है, तो रात को जब रहता है तो हमें क्या करना चाहिए? बहुत सारी चीज़ों को एक साथ बदलना है। क्या? एक तो आप चावल खाना बंद करें, दूध और दूध से बनी चीज़ें ना लें, यानी चावल ठंडे होते हैं, हालांकि चावल को कफ वाला व्यक्ति ना ही खाए। और अगर कभी खाने ही हैं तो ठीक होने तक इंतज़ार करें, और उसके बाद भी जब ठीक भी हो जाए तब भी चावल रात को नहीं खाएंगे, दोपहर तक ले सकते हैं। फिर दूसरी बात, चावल ऐसे ना खाएं, उसमें काली मिर्च, तेज पत्तर और मोटी इलायची ये सब डाल के खाएं। ये बात तो होगी चावल की। छोटी छोटी गलतियां जो करते हैं पहले मैं वो बताऊंगा। दूसरी बात, दूध और दूध से बनी चीजें नहीं लेंगे, ना दही ना दूध। हल्का फुल्का पनीर ले सकते हैं क्योंकि पनीर में पानी बहुत कम होता है, तो वो भी पनीर सुबह या दोपहर के समय तक, रात को नहीं। आप बेसन की रोटी खा सकते हैं, बेसन का चिल्ला ले सकते हैं, मल्टीग्रेन आटे की रोटी ले सकते हैं। आप जौ और ओट्स भी नहीं लेंगे, ओट्स भी ठंडे होते हैं। तो जो चीज़ें ठंडी होती हैं कुल मिला के वो ना लें। और ड्राई फ्रूट ले सकते हैं, लेकिन ड्राई फ्रूट को आप घी में भून लें। और जैसे आप पंजीरी बना के रखते हैं, पंजीरी खाते हैं, या कई इलाकों में पंजीरी बोलते हैं, कई इलाकों में कुछ बोलते होंगे, मुझे मालूम नहीं। बेसन को भून करके आप उसमें ये सारा ड्राई फ्रूट घी में भून करके सब डाल के
घी, खुश्क ड्राई फ्रूट नहीं खाना है, खुश्क ड्राई फ्रूट नहीं खाना, गर्मी कर देगा। और ज़्यादा नहीं खाना, थोड़ी मात्रा में खाना है। खाना कैसे है, आपको मैं बहुत सारी विधियां बता दूंगा, सारी की सारी आप समझ लेना ध्यान से। एक तो आप रात के समय, वैसे दूध मना है, दूध नहीं लेना, लेकिन रात के समय थोड़ा सा घी में बेसन भून लें। और बेसन भून करके, एक दो चम्मच बेसन भून के 4 चम्मच घी के अंदर, गाय का घी हो तो सबसे बढ़िया, गाय का घी नहीं मिलता तो भैंस का भी चलेगा। वो घी भुनने के बाद, घी में बेसन भुनने के बाद उसमें आप दूध डाल दें 1 कप, और उसको फिर सीरा बना लें। तो वो बेसन का सीरा बन गया। पुरानी माताओं को पता है, वो बड़े आराम से बना भी देंगी। और वो बेसन के सीरे में वही ड्राई फ्रूट जो भून करके रख ले, गाय के घी में ही तल के रख लें ड्राई फ्रूट, जैसे बादाम हो गया, हल्का फुल्का काजू हो गया, और हल्की फुल्की किशमिश हो गई, सोगी हो गई। तो इतना ड्राई फ्रूट जो है भून के रख लें, हल्का फुल्का छुहारा हो सकता है। तो ये सारा ड्राई फ्रूट थोड़ी मात्रा में, बहुत थोड़ी मात्रा में, 4 उंगलियां ऐसे लेकर के, जितना उसमें आ जाए, 8-10 दाने सब चीज़ों के मिले जुले, इतने काफ़ी होते हैं। तो उसको उसमें भी डाल दिया। वो फिर दूध आप आहिस्ता आहिस्ता उसको चबा चबा के खाना, और साथ में दूध पी लेना। तो ये हो गया दूध। और उस दूध में अगर आपकी बॉडी को थोड़ी गर्म चीजें सूट कर जाती हैं, किसको गर्म चीजें सूट करती हैं मैं बता देता हूँ। जिसके पैर बिल्कुल ठंडे रहेंगे, या जिसके हाथ पैर बिल्कुल ठंडे रहते हैं और गर्म चीजें सूट कर जाती हैं हल्की फुल्की, तो वो साथ में इसमें शिलाजीत की 1 बूंद भी डाल सकते हैं। शिलाजीत मिल जाती है, बहुत सारी कंपनियां प्योर बनाती हैं, अच्छी अच्छी कंपनियां। तो 1 बूंद, जितना समझ लीजिए चने का दाना होता है, काले चने का दाना, उतना दाना एक व्यक्ति कफ का रोगी ले सकता है। और अगर उसको शुरू में पता नहीं है कि मुझे सूट करेगी कि नहीं करेगी, शिलाजीत है आखिर, क्योंकि गर्म होती है, लेकिन कफ के लिए बहुत अच्छी है। लेकिन अगर चेक करना है कि मुझे सूट करती है कि नहीं, तो जितना माचिस की तिल्ली पर मसाला लगा होता है ना, उतनी मात्रा में ही माचिस की तिल्ली को डिप कर दें, मसाले वाली साइड से नहीं, दूसरी साइड से शिलाजीत में डिप करके उतनी ही शिलाजीत आप डाल लो, उसके माचिस की तिल्ली पर लगा लो और दूध में घोल लो, पीने से पहले थोड़े से दूध में, ज़्यादा दूध भी नहीं पीना होता, और रात को ही लेना है ये। तो ये शिलाजीत घोल करके 1-2 दिन पहले चेक कर लें कि सूट करती है। सूट करेगी तो सिर नहीं घूमेगा और बड़े आराम से पचेगी, ना ही मुंह पकेगा। और अगर सूट कर जाए तो वो चने के दाने जितनी शिलाजीत लेनी शुरू कर दे। ना भी सूट करती हो किसी को, तो जो माचिस की तिल्ली जितनी मात्रा है, अगर भर सर्दी, सारी सर्दी लेता रहे कोई व्यक्ति, छोटा बच्चा है जैसे, बहुत छोटा है, तो माचिस की तिल्ली जितनी दे दो। छोटा 2 साल, 4 साल, 5 साल, माचिस की तिल्ली जितनी शिलाजीत हल्के दूध में डाल के दी, पता भी नहीं चलता। सारी सर्दी, जुकाम और कफ, जो नजले आदि हैं, ये नहीं होते। तो ये मात्रा हो गई। फिर उसके बाद ये था एक रात का प्रयोग। फिर रात को और क्या करना है, रात को आपको गाय का घी लेकर के छाती पे और गले पे अच्छे से मालिश करके सोना है। छाती पे और गले में ही कफ का ज्यादा प्रभाव होता है। तो रात के समय जब आप अच्छी तरह से मालिश करनी शुरू कर देंगे छाती पे, तो अच्छा रहेगा। और टांगों को भी कर सकते हैं, ऊपर की तरफ टांगों को। वैसे रात को टांगे और छाती, गला बहुत अच्छा है मालिश करना। ये आपके कफ को धीरे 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 कंट्रोल में लाएगा। फिर इसके अलावा, क्योंकि कई लोग कहते हैं कि मेरा नाक ब्लॉक हो जाता है, मैं नाक ब्लॉक हो जाता है, उसके लिए मैं क्या करूं, मुझे कुछ ऐसा। एक तो अगर ब्लॉक होता है नाक, तो थोड़ा सा आप पानी उबाल लें और उसकी भाप लें। उसमें 2-4-5 पत्ते तुलसी के डाल सकते हो, हल्का सा कपूर डाल सकते हो, 1 टुकड़ा छोटा सा, कितना बादाम जितना टुकड़ा कपूर का चल जाएगा, उसमें डाल दो। तो वो भाप लो, उसकी तौलिया डाल के रात को सोने से पहले लेना। बाहर अगर जाना होगा फिर ना लेना, और रात को आके जब सोने लगे तब ले लेना। उससे नाक खुलता है। पर फिर भी कई लोग कहते हैं कि नहीं, मैं रात को कभी कभी बंद हो जाता है। तो उसके लिए क्या करना है आपको, एक बाजार में जो आयुर्वेद का सामान बेचते हैं, डिब्बी बंद पदार्थ जहां से मिलते हैं, वहां जाकर के आप उनको कहिएगा कि हमें अमृत धारा चाहिए। अमृत धारा, अमृत धारा घर में भी बन सकती है, लेकिन बड़ा कठिन सा प्रोसेस है, कहाँ कहाँ से आप ढूंढते फिरेंगे चीजें। उसमें पीपरमेंट और अजवाइन का सत और कपूर होता है, तीनों को मिक्स करके वो जब बंद करके रख देते हैं डिब्बी को धूप में, तो वो लिक्विड हो जाता है। तो वो लिक्विड फॉर्म में बाजार से मिल जाती है, 20-30 रुपए की डिब्बी मिल जाएगी। वो थोड़ी सी ला के रख लें। वो क्या करें,
वो जब भी आपको लगे कि नाक मेरा बंद हो गया रात के समय या कभी देर सवेर, कभी आपको नहीं कुछ हल मिल रहा, तो टेम्पररी तौर पे, हालांकि परमानेंट हल नहीं है वो, लेकिन टेम्पररी तौर पे उसकी एक बूंद लेके नाक के बाहर हल्का हल्का इधर या इधर, अंदर ना लगा लेना, ना ही आंख में लगाना, नहीं तो थोड़ा जलन करेगा, ध्यान रखना। इसलिए सिर्फ नाक के बाहर बाहर हल्का हल्का ऐसे ऐसे लगा देना। और उसको चाहो तो एक दो बूंदे गले पे भी मालिश कर सकते हो, हल्का सा गले और छाती पे मालिश करके सुला दो, तो विक्स जैसे लगाते हैं ना, ये विक्स से भी अच्छा है। तो विक्स तो कुछ भी नहीं होगी इसके सामने। तो ये है अमृत धारा। अमृत धारा का प्रयोग आपने ये ब्लॉकेज को खोलने के लिए कर ले, ताकि आपको नींद अच्छी आए। और नींद अच्छी आएगी ना जब, और नींद के लिए एक खास ध्यान रखना है कि आपको जुराबें डालकर सोना है। जुराबें डालकर, क्योंकि गर्म पैर गर्म रहने जरूरी हैं। और साथ ही साथ एक चीज ध्यान रखिए कि ज्यादा से ज्यादा शरीर गर्म रह सके, इसके लिए आपको बाईं करवट सोना है, लेफ्ट साइड करवट लेके, यानी लेफ्ट साइड नीचे होगी, हार्ट वाली साइड जो है, दिल वाली, ये साइड नीचे रखेंगे, और जो राइट वाली साइड है, सीधा हाथ, इसको ऊपर रखेंगे, टेढ़े होकर आराम से तकिया लेकर लेट जाएंगे। हाथ नीचे रख के नहीं सोना है, उससे हाथ सो जाएगा फिर। इसलिए राइट साइड ऊपर करके सोएंगे जबरदस्ती कुछ दिन तक। बीच में दिल करे, अगर थक गए हैं तो 2 4 10 मिनट करवट लो लेफ्ट, लेकिन फिर राइट हो जाओ। और दिन नहीं राइट लेटा जा रहा, काफी ज्यादा थक गए, तो फिर सीधे हो जाओ, बिल्कुल सीधे लेट जाओ, लेकिन उल्टे होकर नहीं सोना, और लेफ्ट साइड ऊपर करके नहीं सोना। कुछ दिन ये कफ वाले अगर कर लेते हैं तो बड़ी जल्दी कफ ठीक होना शुरू हो जाता है। अभी तो ये बातें जो मैं बता रहा हूँ स्टेप बाय स्टेप है, सुन लेना सब्र से, क्योंकि ये ना हो कि अधूरा सुन के आपको लो जी मुझे तो सारा पता चल गया, तो कुछ भी नहीं पता चला अभी आपको, ये सिर्फ शुरुआत है। इसके बाद क्या करना है, इसके बाद ये छोटे छोटे टिप्स हैं, कोई बच्चा करे बड़ा करे कोई हर्ज नहीं है। इसके बाद आपको रात को सोने से पहले मिट्टी का एक बर्तन ले लेना है, जो ऐसा बर्तन लेना है जिसको आप आग पे भी रख सकें। आप कुम्हार के पास जाएंगे, उसको कहना कि पक्की मिट्टी का बर्तन चाहिए जो कि हम बर्तन गैस पे भी रख सके। तो एक छोटा सा बर्तन ले आइएगा, उसमें 1 चम्मच बबूल की छाल डाल दें। बबूल जिसकी दातुन करते हैं आप, आपको मालूम होगा, उसी पेड़ की छाल ले आनी है, पंसारी वाले से छाल उस पेड़ की। तो आपने बबूल के पेड़ की छाल ले आनी है, घर में आके थोड़ा बहुत कूट लेना उसको, इतना कूट लेना, बाजार से पिसा हुआ मत लेना, नकली मिला देंगे या फिर कुछ और उल्टा पुल्टा इधर उधर की लकड़ी मिला देंगे, तो फिर आपको फायदा नहीं होगा, आप कहेंगे कि औषधि में असर नहीं था। तो एक ये भी ध्यान रखना, एक पुराना मत लाना, ज्यादा पुराना लाते हैं तो वो भी असर नहीं करता। तो आपको बबूल की छाल ताजी फ्रेश, जो 1 2 महीना पुरानी हो, उसमें पता चल जाएगा जाला तो नहीं आया हुआ, कोई कीड़ा मकोड़ा तो नहीं है उसमें, उसी से पता चल जाएगा कि फ्रेश है कि नहीं। तो फ्रेश ले आइएगा और उसको घर में आके उखल में कूट लेना, इतना कूट लेना कि वो बन जाए चिवड़े जैसी, थोड़ी चूरा चूरा चिवड़े जैसी। तो 1 चम्मच की मात्रा में आप उसको, पूरी ना भी पिसे तो भी हर्ज नहीं, लेकिन वो रात को आप उसमें 1 गिलास पानी डाल के उसको भिगो देंगे और ढक करके रख देंगे। सुबह उठ करके उसको, जैसे सुबह उठ के आप पानी पीते हैं, पानी की जगह गर्म पानी पीजिए, तांबे के बर्तन का पानी रात को रख दें, और सुबह उठ करके उसी तांबे के बर्तन के समेत पानी गर्म कर लें, और कांच के गिलास में डाल के पानी 1 2 गिलास गर्म पानी पिए, और उसके बाद थोड़ा फ्रेश होके आए। फ्रेश होके आए उसके बाद फिर ये वाला जो मैंने रात को बताया था कि आपने 1 चम्मच बबूल की छाल बर्तन में भिगो देनी है, उसको उबलना रख दें, और उबलना रख दें। जब आप फ्रेश होके बाहर आए, उसके फ्रेश होके आने के बाद 10 मिनट बाद, तुरंत बाद नहीं, 10 मिनट बाद आपको वो उबलने के बाद जब आधा रह जाए तो उसको छान लेना है। छान करके अगर आपको कड़वा लगे थोड़ा तो शहद मिला लो, ठीक है। और अगर कड़वा नहीं लगता तो बिना शहद के ही चाहे उसको आप सिप सिप करके पी लो, गुनगुना गुनगुना। ज्यादा गर्म पी सकते हो तो अच्छी बात है, बुराई नहीं है, लेकिन जीभ ना जल जाए, बस इसका ध्यान रखना। आहिस्ता से जितना गर्म पी सको, हल्का गर्म भी चलेगा, तो वो आप पी लें। और ध्यान रहे कि वो सुबह ही पीना है, और बस सुबह ही पीना है, इसलिए रात बना के मत रख देना, सुबह ही ताजा बनाना। तो वो उबला हुआ जब आधा रह गया, उसको छान के जो पाउडर बचा उसको फेंक दें, वो हमें नहीं चाहिए। फिर उसके बाद ये पी लिया, पीने के बाद फिर प्राणायाम करना शुरू कर दें। प्राणायाम आदि करके
जब आप थोड़ा लंबी श्वास लेंगे 40-50 बार, थोड़ा कपालभाति करेंगे 10-15 मिनट, और उसके बाद थोड़ा अनुलोम विलोम कर लें। अनुलोम विलोम से पहले और कपालभाति के बीच में थोड़ा अग्निसार, पेट को हिलाना, ये सब व्यायाम कर लें। थोड़ा बहुत सूर्य नमस्कार करें और तेल मालिश करें। तेल मालिश बहुत अच्छी होती है कफ वालों के लिए, जिनको जुकाम नहीं ठीक होता। तेल मालिश करके बाद में योग करना, बाद में कर लें। और नहा के बाद में योग करना, कर लें। ये चीजें छोटी छोटी हैं, मैं पहले भी कई बार कई वीडियोस में बता चुका हूँ। जो आपको मन में आए कर लिया। करने के बाद फिर अपना नाश्ता करा। अब मैंने बोला था ना कि ठंडी चीजें कम लेनी है। कौन सी लेनी है? बेसन का चिल्ला लो, बेसन की रोटी लो, दही बिल्कुल बंद, और गरम गरम सब्जी, सूप, और गाय का घी डाल के, स्पेशली गाय का घी जितना लेंगे उतना जल्दी आपका कफ ठीक होगा। फिर गाय का घी जितना पुराना उतना अच्छा, शहद बहुत अच्छा। फिर ये हो गया सुबह का नाश्ता वास्ता। फिर उसके बाद आपको लेना है बाजार से, आप वही वो भी चीज बाजार से ही लाएंगे, इकट्ठा लिख लेना। माफ करना, मैं तुरंत पहले लिखा नहीं सकता कि ये कोई, मैं कुकिंग का शो नहीं चला रहा कि आपको मैं बता दूं पहले ये इंग्रेडिएंट्स बाजार से लाने हैं। आपको जो जो बोल रहा हूँ साथ साथ लिखते जाओ। तो बाजार से आपको लाना है गिलोय सत्व। गिलोय की गोलियां भी आती हैं, आपने सुना होगा। गिलोय बड़ी अच्छी फेमस हर्ब है। तो ये पेड़ पे इसकी बेल लगती है। इसका सत्त लेके आना। सत्त का मतलब होता है एक्सट्रैक्ट। इसको कई जगह पे गिलोय एक्सट्रैक्ट कह देते हैं, कई जगह पे इसको टिनोस्पोरा कोर्डिफोलिया एक्सट्रैक्ट बोल देते हैं, कई जगह पे इसको अमृता सत्व कह देते हैं। कई नाम है इसके, आप सीधा समझ लो गिलोय। उसका एक्सट्रैक्ट लेके आना है, पाउडर सा होता है सफेद रंग का। बहुत सारी फार्मेसियां, बैद्यनाथ, झंडू, ऊंजा, पतंजलि सब बनाते हैं। तो ये गिलोय का सत्त ले आइएगा। खाने के 1 घंटे बाद, खाने के 1 घंटे बाद जब व्यक्ति अपना पानी पीता है, तो पानी आपने हमेशा गर्म पीना है, जब भी पीना है। बशर्ते आपको प्यास बहुत ज्यादा लगी है और आपका गला सूख रहा है, तब ताजा पियो। वरना तो अगर ज्यादा प्यास नहीं लगती कफ वालों को, तो अगर प्यास नहीं लगी है तो ताजा पानी की बजाय गर्म पियो। सर्दी हो या गर्मी, गर्म पानी पी लिया। उसके बाद 10-15 मिनट बाद, यानी खाने के 1 घंटे बाद पानी पिया, घंटे सवा घंटे बाद, उसके भी 10-15 मिनट बाद आपने ये जो अमृता सत्व पाउडर आप लेके आए, इसकी 1 ग्राम का भी तीसरा हिस्सा, यानी सिर्फ 300 मिलीग्राम। अब आप कहेंगे जी मैं 300 मिलीग्राम के लिए कौन सा ऐसा वेइंग मशीन लेकर के आऊं कि 300 मिलीग्राम वो बता सके। उसके लिए हाल ये है कि आपको 10 ग्राम की अगर डिब्बी है तो उसकी 30 पुड़ियां बना लें। आप अपने आप समझ लीजिए, 10 ग्राम चीज है तो 1 ग्राम में 3 पुड़ियां बनेंगी, तो वो 300 मिलीग्राम आएगा लगभग लगभग। तो आप 30 पुड़ियां बना लें 10 ग्राम चीज की। वो 30 पुड़ियां बना के रख लें। एक पुड़ी सुबह नाश्ते के 1.5 घंटे बाद शहद मिला के 1 चम्मच उसमें चाट लो। तो अगर सूरज शाम को है लेना है तो वो 6-7 बजे 8 बजे ले सकते हो। और अगर 6-7-8 बजे ना याद रहे तो 5-6 बजे भी ले सकते हो। यानी सूर्य ढलने के बाद कभी भी आप वो एक पूरी सुबह एक शाम लेनी है, ये 2 बार। फिर उसके अलावा भुना चना खाएं 1 बार दिन में। कभी सुबह खा लिया, दोपहर खा लिया, दोपहर के बाद ना खाना, पचेगा नहीं। भुना चना छिलके समेत खाना है। फिर उसके अलावा प्राणायाम रोज करना है, कभी कभी तेल मालिश, रनिंग करना, बाहर दौड़ना। और और इसके अलावा ये कई लोग पूछते हैं कि कफ और जुकाम में हम आ, ठंडे पानी से नहा सकते हैं कि नहीं। बेशक नहा सकते हैं, लेकिन जिनकी बहुत इम्यूनिटी कमजोर है, बहुत इम्यूनिटी कमजोर होती है, तो कफ नजला कई बार ठीक ही नहीं होता, तो वो इतने ठंडे पानी से न नहाएं, हल्का गुनगुना कर लें अगर आपकी सेहत अलाउ नहीं करती या कोई बच्चा है तो। फिर ये गिलोय जो मैंने दी है, इसका जुकाम से सीधा कोई लिंक नहीं है, इसका लिंक हमारी इम्यूनिटी से है। आप अगर इम्यूनिटी अपनी स्ट्रांग कर लेंगे, और इम्यूनिटी स्ट्रांग करने के लिए एक तो गिलोय हो गई, इसके अलावा भी आप विटामिन सी की गोलियां आती हैं बाजार से, उनको चूस लिया करें दिन में 1-2 गोलियां। या फिर नेचुरली आप संतरा जो होता है, संतरे पे काली मिर्च लगा के उसको धूप में बैठ के खाया करें। तो ये नजला जुकाम के लिए छोटे छोटे टिप्स मैंने दिए हैं। तो कुछ भी नहीं, देखा जाए तो कोई दवाई मैंने लिखवाई नहीं, कुछ बताया नहीं। लेकिन ये अगर ये छोटे छोटे टिप्स को ही आप कर लेते हैं, बबूल वाला और रात को शिलाजीत वाला, थोड़ा बेसन का सीरा और बेसन की रोटी, बेसन की सब्जी, या हल्दी की सब्जी, हल्दी अदरक की सब्जी मिक्स वाली,
तो इतना ही कर लें, क्योंकि दवाइयां कईयों को मुंह पक जाता है, कई लोग कहते हैं मैं गर्म सूट नहीं करती चीज, तो क्या करें। अब छोटा बच्चा करे इसको, बड़ा बुजुर्ग करे, कोई जवान करे, सबके लिए अच्छा है ये। बच्चे को अगर बबूल का काढ़ा पिलाओगे, आधा चम्मच उबाल के पिला देना, बड़े को पिलाओगे तो एक दो बातें और बड़ी ध्यान रखने वाली हैं नज़ला जुकाम वालों को। जिनको भी नज़ला, कफ, साइनस, जुकाम, छींकें आदि ये समस्या है, उनको कच्ची चीज़ें कम खानी है, यानी सलाद कम खाना है। तो सलाद ना खाएं, सब्जियों का सूप पी लें कुछ दिन, काली मिर्च आदि का प्रयोग ज़्यादा कर लें। तो ये चीज़ ध्यान रखें कि कच्ची चीज़ कई बार और ज़्यादा नज़ला जुकाम करती है। फ्रूट भी आपको सुबह सुबह खाना है, सूर्य ढलने के बाद नहीं खाना है कोई भी फ्रूट। रात को हल्का सा दाल का सूप पी लें, या रात को एक दो रोटी हल्की लेके साथ में कोई सब्जी ले लें, गाय का घी आदि ले लें तो काफ़ी है। ये तो था सारा नज़ला जुकाम के ऊपर। आने वाले समय में खांसी और पुरानी खांसी, इसमें भी खांसी की कई किस्में होती हैं, कईयों को किसी तरह की, कईयों को किसी तरह की। फिर बच्चों को, बड़ों को, बुजुर्गों को, कुछ भी अगर खांसी आदि से रिलेटेड या नज़ला जुकाम आदि फिर भी कोई दिक्कत रह जाए, ये प्रयोग आप ये जो सारी चीज़ें बताई हैं इसको लगभग लगभग महीना भर करिएगा, और फिर भी कसर रह जाए, कमी रह जाए तो वीडियो के नीचे आके बताइएगा। फिर आने वाले समय में मैं डिटेल में इन चीज़ों पे चर्चा करूंगा। हालांकि ये जो चर्चा भी की है ये कहीं कम नहीं थी, इतनी ही अगर कोई कर ले तो नज़ला जुकाम रह नहीं सकता। फिर भी जो चीज़ें मैंने बताई करिए, करने के बाद भी अगर कुछ ना भी पता चले आने वाले समय में आप नीचे सवाल करते जाना, मैं कुछ दिनों बाद एक साथ सब सवालों को उठाऊंगा, फिर उसको मिला करके एक इसका नया वर्जन तैयार करूंगा वीडियो का, जिसमें मैं डिटेल में खांसी, बलगम, जुकाम आदि पुरानी पुरानी तकलीफों पे चर्चा करूंगा। आज फिलहाल इतना ही। नमस्कारम।